लेडीज एंड जेंटलमैन, बॉयज एंड गर्ल्स, वेलकम बैक टू एयर स्टीवर्डेस वर्ल्ड। कैसे हो आप सब? आई होप यू ऑल आर डूइंग एब्सोल्युटली वेल। सो द टॉपिक फॉर टुडे इज कैबिन क्रू मेकअप फॉर मेल। लड़के ये जानना चाहते हैं कि कैबिन क्रू इंटरव्यू में क्या उन्हें मेकअप करना ज़रूरी है या नहीं। अगर फेस पे कट मार्क है या फिर आईब्रोज पे कट मार्क है, नोज पे कट मार्क है या चिन पे कट मार्क है, तो क्या हम इंटरव्यू में सिलेक्ट हो सकते हैं क्या? सो लेट मी आंसर दिस क्वेश्चन. This is a glamorous job, so face matters, okay? Your posture matters, how you sit, how you walk, your shoulders and body language matters, okay? So face should be clear with no mark, और अगर एक कट मार्क है भी तो उसे कंसील कर सकते हो, ओके? और लाइट फाउंडेशन आप अप्लाई कर सकते हो, नो ओवर मेकअप, ओके? सो अगर मार्क है कट मार्क तो फिर उसको ऐसे कवर करे कि इस तरह से कवर करो कि किसी को पता ना चले, ओके? और इसी बात को हम आईब्रोज से रिलेट करते हैं। आईब्रोज अगर मोटे हैं तो फिर उसे हल्के फुल्के ट्रिम कर सकते हो, और इस वे में ट्रिम करो कि आईब्रोज की शेप बनी हुई ना लगे, लाइक गर्ल्स, ओके? सो दैट्स ऑल। इससे ज़्यादा मेकअप आप कुछ नहीं कर सकते लाइक गर्ल्स, ओके? नहीं तो फिर वो बहुत ही वियर्ड लगेगा। सो लेडीज एंड जेंटलमैन, बॉयज एंड girls, we have talked about almost everything. I hope you have liked the video. If you have any doubt, DM me on Instagram. My Instagram ID is in the description box. Okay, and if you like this video, do not forget to hit the like button and do not forget to share and subscribe, क्योंकि खुशियाँ बांटने से ही बढ़ती है. That's all. Bye bye. Take care of you and your family. Love you all. जिंदगी मेरी